नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक है डीप सी माइनिंग। डीप सी माइनिंग को स्टार्ट करने से पहले हम ये देखेंगे कि एक्चुअल में डीप सी माइनिंग है क्या है। और इसी के अंदर हम देखेंगे कि इंडिया इसमें कितना इंटरेस्ट ले रहा है और क्यों ज़रूरत पड़ी है डीप ओशियन माइनिंग की। क्यों ज़रूरत पड़ी है, और अगर ज़रूरत पड़ी है तो फिर किस चीज़ के लिए, क्या हम एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं माइनिंग करके ओशियन में, और इससे क्या एनवायरमेंटल इम्पैक्ट होगा, एनवायरनमेंट पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, और डीप ओशियन माइनिंग को रेगुलेट करने के लिए क्या कोई एजेंसी है, अगर कोई एजेंसी है तो उसका जुडिक्शन कितना है, वो कैसे रेगुलेट करती है, और इंडिया के साथ साथ और कौन से कंट्रीज़ है जो डीप ओशियन माइनिंग में इंटरेस्ट ले रहे हैं। तो इन सभी पॉइंट्स पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं डीप ओशियन माइनिंग है क्या। डीप ओशियन माइनिंग होती क्या है कि जो ओशियन बेड होता है, जो बिल्कुल बॉटम ऑफ द ओशियन होता है, वहाँ पर सेडिमेंट्स होती है। उन सेडिमेंट्स में मिनरल्स होते हैं, और उन मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो पूरा मैकेनिज्म सेटअप किया जाता है, जो शाफ्ट शिप और राइजर पाइप, जो ये मैकेनिज्म सेटअप किया जाता है, ये ही पूरा डीप सी माइनिंग का काम करने में यूज़ होता है। तो इसमें इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। ज़रूरत यह है कि जो डीप सी माइनिंग करने की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि ये एनालाइज किया गया था कि जो ओशियन फ्लोर है, जो ओशियन बेड है, जिसको बेंथिम या एबिसल प्लेन भी बोलते हैं, तो जो एबिसल प्लेन है उसमें सेडिमेंट्स नीचे रख, जो नीचे सेडिमेंट्स है, वहाँ पर चारों तरफ मिनरल्स के नोड्यूल्स बने हुए हैं। मिनरल्स के नोड्यूल्स बने हैं जिनको पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स बोलते हैं। ये पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स पोटैटो लाइक राउंडेड इन शेप होते हैं, और इसमें बहुत सारे मिनरल्स का एक क्लस्टर होता है, जैसे मैग्नीज हुआ या निकेल हुआ, कोबाल्ट, कॉपर, आयरन। तो इन सभी मेटल्स का एक क्लस्टर बना होता है, जो कि जिसको पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स बोलते हैं। तो ये मेटल्स जो है, ये मेटल्स का अगर हम अप्लाई करेंगे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में यूज हो सकते हैं, स्मार्टफोन्स बनाने में इस्तेमाल हो सकते हैं, इस सेमीकंडक्टर्स जहाँ जो ज़रूरत पड़ती है, जैसे सोलर पैनल्स हुए या बैटरीज हुई, या जो इंटीग्रेटेड चिप्स हुई, आईसी हुई, तो इन सब को इन सब की मैन्युफैक्चरिंग में ये मेटल्स काम आएंगे। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने इंटरेस्ट लिया है डीप ओशियन मिशन में, डीप ओशियन माइनिंग में। इसलिए जो डीप ओशियन मिशन है, डीप ओशियन मिशन है, इट इज़ द एम्बिशियस प्लान ऑफ इंडिया। ये एक एम्बिशियस प्लान है इंडिया का, जो इसी साल इसी साल इस्टेब्लिश होगा, मतलब इसी साल इसको स्टार्ट किया जाएगा। अब देखते हैं कि इसको रेगुलेट करने के लिए कौन सी एजेंसी है। कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो डीप ओशियन माइनिंग को रेगुलेट करता है, इसको परमिशन देता है, या फिर ओशियंस के अंदर जो कुछ इफेक्ट पड़ता है, नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, या जो जुरिस्डिक्शन है कि आप कितने एरिया में माइनिंग कर सकते हैं कोई भी कंट्री, तो उसको रेगुलेट करने के लिए एक एजेंसी है जिसका नाम है इसको बोलते हैं ISA, इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी। ये अथॉरिटी जो है 1982 में इस्टेब्लिश हुई थी, 1982 में इस्टेब्लिश हुई थी, और ये बनी थी यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑन द यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑन द लॉ ऑफ सी, UNCLS के अंतर्गत इस एजेंसी का, ये एजेंसी इस्टेब्लिश हुई थी। और ये एजेंसी जो है अलॉट करती है एरिया फॉर डीप सी माइनिंग। तो जो जुरिस्डिक्शन है किसी कंट्री का ओशियंस में माइनिंग करने के लिए जो एरिया अलॉट किया जाता है, वो ये एजेंसी करेगी। इसी का ही जुरिस्डिक्शन का रेगुलेशन सभी कंट्री के ऊपर होता है। और अगर बात करें हम इंडिया की, तो इंडिया 1987 में
1987 में इंडिया जो है को 1.5 लाख किलोमीटर स्क्वायर एरिया दिया गया था इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी द्वारा। फिर इंडिया ने उसमें एनालिसिस किया कि भाई कितना मैटर्स मिल सकता है ओशियन फ्लोर पे, वो पूरा एनालिसिस किया, एक एस्टीमेट लगा के उसके बाद ये आई एस ए है, आई एस ए को इसका 50% एरिया जो कि एरिया अलॉट किया था इंडिया के लिए, तो 50% वापस कर दिया सन 2002 में। और उसके बाद अब इंडिया अप्लाई कर रहा है 2019 में। इंडिया जहाँ तक है इसके 2019 की बिगिनिंग में, लास्ट में या 20 के बिगिनिंग में स्टार्ट कर देगा अपना डीप ओशियन मिशन। तो आईएसए जो है एक यूएनसीएलएस के अंतर्गत बनाई गई एक एजेंसी है जो 1982 में इस्टेब्लिश हुई थी। इंडिया इसका मेंबर है और ये एक एजेंसी है जो एरिया अलॉट करता है फॉर ओशियन माइनिंग। अब बात करते हैं कौन सा कंट्री है, कौन सी और कंट्री है जो इंडिया के साथ, इंडिया की तरह माइनिंग में इंटरेस्ट ले रही है, डीप ओशियन माइनिंग में इंटरेस्ट ले रही है, या फिर वे इंडिया के साथ रेस में है। तो ऐसी कंट्रीज है तो सबसे पहले नाम हमारे बिल्कुल बिल्कुल चाइना, जो हमारे दिमाग में पहला नाम आता है चाइना का आता है, चाइना है। चाइना के साथ फ्रांस है, काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज जैसे जर्मनी हुआ, जापान हुआ, साउथ कोरिया हुआ, रशिया हुआ, और ये कुछ छोटे छोटे आइलैंड है, जैसे कुक आइलैंड हुआ, कुक आइलैंड जो इसका न्यूजीलैंड का एक आइलैंड है कुक आइलैंड, एक किरीबती। तो ये कुछ कंट्रीज़ हैं जिन्होंने ज्वाइन किया है डीप ओशियन माइनिंग को। अब ये देखते हैं कि इसका इफ़ेक्ट क्या पड़ेगा। देखो, जब भी कोई हम एनवायरनमेंट को डिस्टर्ब करते हैं, अपनी कोई एक्टिविटी हम इन्हेंस करते हैं एनवायरनमेंट में, तो उसका नेगेटिव इफेक्ट जरूर पड़ता है। क्योंकि जैसे हमारा बजट होता है, इसी प्रकार से एनवायरनमेंट का अपना बजट होता है। अगर आप कुछ वहाँ से लेने की कोशिश करेंगे तो उसका कहीं ना कहीं हमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, हमें कुछ देना ही पड़ेगा उसको। तो उसके जो नेगेटिव इफेक्ट्स है वो हमें दिखाई देने शुरू हो जाते हैं कुछ दिनों बाद। तो ये है, तो इसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, तो जो IUCN है, इंटरनेशनल यूनियन कंजर्वेशन ऑफ नेचर, इसने एस्टिमेट किया है, इसने कहा है कि देखो जो आप ये करोगे डीप ओशियन माइनिंग करोगे, उसमें जो ओशियन फ्लोर है वहाँ पर सेडिमेंट्स है। तो जो वो एरिया है, जो सेडिमेंट एरिया है, वहाँ पर बहुत सारी स्पीसीज़ है जो अपने आप को, जो वहाँ पर उन्होंने शेल्टर किए हुए हैं, जिनका वहाँ पर हैबिटाट है। और कुछ स्पीसीज़ तो ऐसी है जो अभी तक साइंस की नज़र में आई भी नहीं, जिससे साइंस अभी तक अननोन है उन स्पीसीज़ से। तो कुछ स्पीसीज़ है, कुछ ऐसे फोना है, कुछ एनिमल्स, लिविंग एनिमल्स है जो वहाँ पर स्टे किए हुए हैं। अगर हम वहाँ पे ओशियन फ्लोर पे माइनिंग स्टार्ट करेंगे तो उन एनिमल्स का, उन ऑर्गेनिज्म का विलुप्त होना निश्चित है। तो कहीं ना कहीं को जो ऑर्गेनिजम्स है वे एक्सटिंक्ट होने की डायरेक्शन में कहीं ना कहीं चले जाएंगे। और वहाँ पर जब आप मशीन लगाएंगे, शाफ्ट नीचे जाएगी शिप से, ऊपर से जब शिप से नीचे शाफ्ट जाएगी तो उससे जब मोटर चलेगा तो वहाँ पर नॉइज़ भी होगी, तो एक नॉइज़ पोल्यूशन भी वहाँ फैलेगा। लाइट भी डालनी पड़ेगी तो लाइट पोल्यूशन भी हो गया, और साथ में ऑयल स्पिल्स होने का बहुत ज़्यादा खतरा है। और ये तो समस्या है, ऑयल स्पिल की प्रॉब्लम इंडिया में नहीं, वर्ल्ड में हम देख चुके हैं। बहुत सारे एग्जांपल्स है जहाँ पर टैंक के टैंक समुंदर में गिर जाते हैं और ऑयल स्पिल इतना ज़्यादा हो जाता है कि वहाँ पर मछलियाँ मर जाती है, या और बहुत सारे फ्लोरा या फोना को बहुत नुकसान पहुँचता है। तो ये बड़ी समस्या है। तो जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है एक तो लाइट पोल्यूशन का, साउंड, साथ में ऑयल स्पिल्स, फ्रैगमेंटेशन ऑफ
वेरियस अननोन स्पीसीज। तो ये कुछ खतरा है एनवायरनमेंट के लिए। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो हम डीप सी माइनिंग के बारे में जब हमने डिस्कस किया। तो सर अगर हम रिवाइज करते हैं कि डीप ओशन मिशन जो है वो एक इंडिया का एक एम्बिशियस प्लान है जो कि 2019 के लास्ट में 2020 के बिगिनिंग में स्टार्ट हो जाएगा। इसको रेगुलेट करता है आईएसए इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी जो कि 1992 में इस्टेब्लिश हुआ था। इंडिया इज इट्स फाउंडर मेंबर और ये यूएनसीएलएस के अंतर्गत इस्टेब्लिश हुआ था। और डीप ओशन माइनिंग में कुछ कंट्रीज है चाइना, फ्रांस, जर्मनी, जापान, साउथ कोरिया, रशिया, कुक आइलैंड या किरीबती, ये कुछ कंट्रीज़ हैं जिन्होंने डीप ओशियन माइनिंग को में पार्टिसिपेट किया है, इंटरेस्ट लिया है। और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट इसका ये है कि इससे जो वहाँ पर एग्जिस्टिंग फ्लोरा फोना है उनको प्रॉब्लम होगी, उनके हैबिटाट को डिस्टर्ब होगा, उनका हैबिटाट फ्रैगमेंट हो जाएगा। लाइट पोल्यूशन से उनको फेस करना पड़ेगा और ऑयल स्पिल से उनको प्रॉब्लम आ सकती है और इससे एनवायरनमेंट पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट, बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो ये कुछ था डीप ओशन माइनिंग के बारे में। तो आई होप यू लाइक दिस लेक्चर। थैंक यू।